चीज जो नॉर्मली 2 मिनट में ठीक हो जाती है, उसने एक आदमी के 68 इयर्स खा लिए। ये कोई डिजीज नहीं है। सोचो, एक हिचकी आई, फिर दूसरी आई, फिर तीसरी आई, और फिर वो कभी रुकी ही नहीं। डॉक्टर्स कंफ्यूज, फैमिली कंफ्यूज, और वो आदमी भी सोच रहा होगा कि अब ये कब बंद होगी। लेकिन सबसे शॉकिंग पार्ट अभी बाकी है। ये हिकअप, ये हिचकी एक दिन नहीं, एक महीना नहीं, एक साल नहीं, पूरे 68 इयर्स तक चली। ये वर्ल्ड रिकॉर्ड था चार्ल्स ऑसबॉर्न का, जिसको हिचकी आनी शुरू हुई 1922 में, और कब जाके रुकी? 1990 में। अब ऑनेस्टली बताओ, क्या तुम 10 मिनट की हिचकियां भी सरवाइव कर पाते?